हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे पास ये स्विफ्ट जो हमारी 2016 मॉडल 17 मॉडल जो आती थी पहले एजे टाइप ऑफ मॉडल की, उसमें भी ये प्रॉब्लम आई है। स्टीयरिंग में नॉइज़ है, स्टीयरिंग कॉलम में। ठीक है, स्टीयरिंग रैक इसमें नहीं पड़ी है और कॉलम में नॉइज़ आ रही है, इसमें खटर खटर नॉइज़ आ रही है चलने पे, है ना। तो आज इसको हम सॉर्ट आउट करते हैं। ठीक है, देख सकते हैं आप, ये एजेड मॉडल की है स्टीयरिंग कॉलम है, इसमें भी नॉइज़ आ रही है। इसको भी आज हम इसको रिपेयर करेंगे और आपको पूरी चीज़ें दिखाएंगे, रिपेयर आफ्टर रिपेयरिंग इसकी कंडीशन पूरी दिखाएंगे। तो चलते हैं वीडियो में। कि जैसे हम ओपन करेंगे तो थोड़ा सा सेफ्टी रखेंगे, कुछ मार्किंग कर लेना है ताकि बहुत ही कम समय में हो जाए। जैसे यहाँ मार्क कर लेना है, ये आप देख सकते हैं। ये आप परमानेंट मार्कर से मार्क कर सकते हैं ताकि समय ना लगे। एक मार्किंग आपको यहाँ कर लेनी है, ये मार्किंग आपको कर लेनी है। ऑलरेडी ये दिया होता है यहाँ पे, बट यहाँ भी कर लेनी होता। क्या जब हम फिटिंग करेंगे तो ये जो हमारा जो स्टीयरिंग कॉलम है ये आगे आ जाता है, ये यहाँ से सरक के आगे आ जाता है जब हम हैमरिंग करते हैं, थोड़ा बहुत बैठाते हैं तो। ठीक है, तो ये आगे आ जाता है, तो इस वजह से जो है इसको हम मार्किंग कर लेते हैं। ठीक है, और इसमें स्टीयरिंग स्टिकी की प्रॉब्लम नहीं है, इसमें स्टीयरिंग कॉलम नॉइज़ की प्रॉब्लम है। इसमें स्टीयरिंग नॉइज़ की प्रॉब्लम है, चटर पटर की आवाज़ आती है, इसमें खटखट की आवाज़ आती है चलने पे। ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगा कि इसमें किस तरीके से जो है इसको ओवरऑल करते हैं। तो चलते हैं वीडियो में, इसको खोलते हैं। इसको सबसे पहले इसका जो हम ये लॉक निकाल लेंगे, इसमें सर क्लिप दोनों निकाल लेंगे इसकी। ये इस तरीके से इसकी हाउसिंग की बोल्ट ऊपर वाली भी खोल लेनी है और नीचे वाली जो कैप थी इसको भी निकाल लेनी है, ये होती है, इसको निकाल लेनी है। ठीक है, इसको निकालने के बाद क्या होता है, ये रॉड होती है, यहाँ लगता है। ठीक है, इसको निकाल लेना है। उसके बाद ज़्यादा कुछ नहीं करना है, एक हाउसिंग यहाँ भी खोलनी है। स्टिकी प्रॉब्लम होती तो हमें सिर्फ ये इसी से काम था, बट स्टिकी प्रॉब्लम नहीं है, इसमें नॉइज़ प्रॉब्लम है, तो मुझे ये हाउसिंग खोलनी पड़ेगी। ठीक है, दिखाते हैं आपको खोल के। ठीक है, इनके सारे भी बोल्ट जो है आप निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा जो है आप हल्का हैमरिंग करेंगे इस पोर्शन पे, तो निकल आएगा ये पूरा। पड़ती है प्लास्टिक हैमर से और इस तरीके से निकलता है, देख सकते हैं आप। और जो हमारी नॉइज़ आती है मैं दिखा देता हूँ। बेसिकली ये जो हमारी शाफ्ट होती है, ठीक है, इस शाफ्ट से ही होती है जो मिलिंग हमारी होती है, ग्रिप, ये आपस में टकराती है, ये होती है, ये इनसाइड की शाफ्ट होती है, देख सकते हैं। इन दोनों के बीच अगर गैप बढ़ी आती है तो नॉइज़ आती है। ठीक है, तो आज इसी गैप को कम करेंगे। ये रिपेयर हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, और ये सक्सेस भी हो जाता है, कई हमने गाड़ियों में किए हैं, देख सकते हैं। ठीक है, इस कैप को इसलिए खुलवाया ताकि हम लोग ग्रेसिंग कर सकें, और ये शाफ्ट को हमने इसलिए मैंने खुलवाया ताकि हम इसमें भी ग्रेसिंग कर दें अच्छे से। ठीक है, तो कैसे रिपेयर करते हैं वो भी हम आपको दिखाते हैं। ये हमें जो है ये ग्रीस लगा लेनी है। ठीक है, ये ग्रीस जो होती है ये हार्ड ग्रीस होती है, मार्केट में मिल जाती है काफ़ी। ठीक है, तो उसमें ये ग्रीस लगाने के बाद आपको ये टेफ्लॉन टेप लगाना है, सिंगल लेयर। वो सिंगल लेयर इसलिए लगाते हैं ताकि ये जो हमारी ग्रीस वगैरह होती है हम इसके शाफ्ट के अंदर अगर डालेंगे, ये वाले, ठीक है, ये शाफ्ट के अंदर अगर डालेंगे, ठीक है, तो ग्रीस बाहर ना चली जाए। ठीक है, इसलिए हमें एक लेयर लगा देनी है। ठीक है, सिंगल लेयर लगानी है। इस तरीके से हमें ये ग्रीस लगा लेनी है। ठीक है, ये टोटल जो है ग्रीस लगा के टेफ्लॉन टेप सिंगल लेयर लगानी है, एक इस साइड लगानी है लास्ट में और एक इस साइड, यानी प्लस बना देना है जैसे ये बनाएगा। ठीक है, अब क्या करना है, थोड़ी सी ग्रीस इसके ऊपर रखनी है। ठीक है, फिर ऊपर से लगा देनी है ताकि ये कटे ना ज़्यादा और आसानी से अंदर फिट हो जाए। ये जो आपके अंदर की जो स्टीयरिंग का पिनियन है कॉलम का, इसको बहुत आराम से डालना होगा, ज़्यादा आपको जोर नहीं डालना है, बहुत आराम से मिलाना है और ज़्यादा जोर नहीं डालना है। अगर आपको लगे कि हाँ ये बैठ गया है तब आपको ऊपर से प्रेस करना है। इसमें थोड़ा टाइम लगता है,
हमने ये फिटिंग कर ली है, देख सकते हैं ये। और ये ग्रीस आपको अप्लाई कर देनी है MDPS की। ये काफ़ी हार्ड ग्रीस होती है, मिल जाती है मार्केट में। आप स्टीयरिंग कॉलम की ग्रीस मांगेंगे तो आपको मिल जाएगी मार्केट में। ये होती है ग्रीस, देख सकते हैं, ठीक है। और जो हमने सॉफ्ट ये पूरी फिटिंग कर ली है, देख सकते हैं ये पूरी जो हमने टेफ्लॉन टेप और ग्रीस की हेल्प से उसको रिपेयर किया है, ये पूरी फिटिंग कर ली है, देख सकते हैं। अब इसकी कवर में हमने ग्रीस लगा दी है रिडक्शन गियर में, और ग्रीस लगाने के बाद हम इसको पूरी फिटिंग कर देंगे, ठीक है। फिटिंग के बाद जो होती है, ठीक है, इस फिटिंग के बाद हमें जो है ये सर्क्लिप लगा लेनी है हमें, ठीक है। ये लॉक होती है हमें, तो इसको सीधा और उल्टा भी होता है, इसमें जो फ्लैट होता है वो इनसाइड में लगेगी, देख सकते हैं। तो बहुत ही केयरफुल लगाना है, ठीक है इसको। देख सकते हैं लॉक फिट हो गई है हमारी, ठीक है। अनदर एक दूसरी लॉक होती है, इसको भी ऐसी लगानी है। ये फ्लैट टाइप का जो रहेगा वो लोअर साइड में रहेगा, और जो टेपर साइड का ये अपर साइड में रहेगा। लॉक लगाने के बाद जो है इसको घुमा के देख लेते हैं प्रॉपर फिटिंग है या नहीं। अगर सर्कल में घूम रही है तो प्रॉपर फिट है, ठीक है। तो और ये सारी फिटिंग करने के बाद जो है हम इसका मोटर लगाएंगे। ये मोटर था, इसमें मैंने ऑलरेडी निशान मार्क कर रखा था, जिससे कि क्या नाम है, जो पहली बार खोल रहे हैं उनको कोई प्रॉब्लम ना हो और टाइम की बचत होती है और कुछ नहीं, ठीक है। रिपेयर कर दिया है, ठीक है। ये हमारा स्विफ्ट का है, ठीक है, स्विफ्ट AZI का। इसमें नॉइज़ आ रही थी, ये स्टिकी की नॉइज़ नहीं है, ये हमिंग नॉइज़ है इसमें, ठीक है। ये नॉइज़ जो आ रही थी काफ़ी इरिटेट कर रही थी, तो उस वजह से हमें साउथ को खोलना पड़ा और इसमें थोड़ी रिपेयरिंग करनी होती है, ठीक है। और ये काफ़ी सक्सेसफुल रिपेयर हो जाती है और काफ़ी लंबे टाइम तक चलती है। मैंने कई बार ये किया है एक्सपेरिमेंट और कई बार रिपेयर किया है, सक्सेसफुल रहा है, ठीक है। तो अब हम इसको क्या नाम है फिट करते हैं, उसके बाद और आपको दिखाते हैं कि क्या होगा इसका। ये AZI मॉडल है, देख सकते हैं आप। इसी में नॉइज़ प्रॉब्लम है स्टीयरिंग की, जो कि रिपेयर हो गया है और बस अभी फिटिंग करना है इसकी, ठीक है। इसमें खटखट की काफ़ी आवाज़ आ रही थी, काफ़ी खटखट की आवाज़ आ रही थी, तो उसी आवाज़ को सही करने के लिए अभी स्टीयरिंग जो है हमने खोला है और रिपेयर कर दिया है। और आपको दिखाते हैं इसमें नॉइस बंद हुई है या नहीं। तो चलते हैं वीडियो में। जैसा कि आप देख सकते हैं ये स्टीयरिंग फिट हो गई है, स्टीयरिंग कॉलम मेरा, और हम ऑन रोड टेस्ट हैं। पहले यहाँ खटखट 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 की आवाज़ आती थी, एक चटर चटर की आवाज़ आती थी कॉलम से। अब हम इस रोड पे हैं, इतने ही रफ रोड पे हैं काफ़ी, देख सकते हैं। अब इसमें कोई भी आवाज़ नहीं है। पहले यहाँ से काफ़ी आवाज़ आती थी, खटखट खटखट की आवाज़ आती थी। अब यहाँ कोई भी आवाज़ नहीं है चलने पे। तो ये मेरा स्टीयरिंग जो कॉलम जो नॉइज़ थी इसमें, वो हमारा सक्सेसफुल रिपेयर्ड हो गया है, ठीक है। तो ये मेरा स्टीयरिंग कॉलम सक्सेसफुल रिपेयर हो गया
और मोड़ने में भी कोई नॉइज़ नहीं है, देख सकते हैं। और काफ़ी जर्क एरिया में हम ये रोड टेस्ट ले रहे हैं ताकि हमें पूरी क्वालिटी का पता चले कि किस टाइप का हम रिपेयर किए हैं और उसकी क्वालिटी कैसी है रिपेयर करने के बाद। तो इस टाइप का इस रोड पे मैंने टेस्ट किया है और कोई आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। तो ये रोड टेस्ट हमने ले लिया है। आफ्टर रोड टेस्ट हमारा स्टीयरिंग जो कॉलम था, चटर चटर एक आवाज़ आ रही थी, इसमें खटखट की आवाज़ आ रही थी, अब नॉर्मल काफ़ी इरिटेटिंग साउंड थी जो कि आ रही थी कॉलम से, तो वो अब नहीं आ रही है। हमने काफ़ी रोड टेस्ट भी लिया है इसका और अब ये परफेक्ट हो गई है, ठीक है। तो इसी तरीके से हम हमारे वीडियो के थ्रू आप भी अगर रिपेयर करना चाहें तो रिपेयर कर सकते हैं, इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होती है, ठीक है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। थैंक यू।